प्रणाम सब लोगों को। मैं भगवान श्री कृष्ण की भूमि मथुरा से आप सबका प्रणाम लाया हूं। और मैंने भगवान श्री कृष्ण ने सीखा है सिर्फ और सिर्फ प्रेम करना, तो वही सुनाता हूं आपको कि मेरी माँ के रहते मुझे कोई गम नहीं होता, मेरी माँ के रहते मुझे कोई गम नहीं होता, और बलाओं में भी उसका प्यार कभी कम नहीं होता, बलाओं में भी उसका प्यार कभी कम नहीं होता। और पीट देती है अब भी, पीट देती है अब भी वो कभी कभी प्यार में। गुस्सा तो होता हूं पर खफा नहीं होता, गुस्सा तो होता हूं पर खफा नहीं होता। और मेरे दोस्तों के लिए भी वो दुआएं करती है, माँ ही तो है मेरे दोस्तों के लिए, वही वो दुआएं करती है, माँ ही तो है उसके लिए। मुझ में और मेरे दोस्तों में कोई फर्क नहीं होता। और शायरी है कि हाले दिल न पूछोगे तो बिखर जाएंगे, हाले दिल न पूछोगे तो बिखर जाएंगे, और इस जमाने से होकर के गुजर जाएंगे, इस जमाने से होकर के गुजर जाएंगे, और नहीं देख पाओगे इन आंखों से जिंदगी भर कभी, नहीं देख पाओगे इन आंखों से जिंदगी भर कभी। तुम्हारी जिंदगी के बाहर ही ठहर जाएंगे, तुम्हारी जिंदगी के बाहर ही ठहर जाएंगे, और कभी सरहदें पार करके याद आए तो बता देना। गौर करना पंक्ति पर कि कभी सरहदें पार करके याद आए तो बता देना, इन आंसुओं की तरह तेरे दिल से भी निकल जाएंगे। और मैं एक और है, मैं अपने गुरु डॉक्टर कुमार विश्वास जी की थोड़ा उनको समर्पित करता हूं। तुम्हारे बिन मेरे दिल का हर एक सपना अधूरा है, उठा है जोर का बादल मेरा तन मन अधूरा है, घटाएं जो ये उठती हैं तो दिल पर वार होता है, घटाएं जो ये उठती हैं तो दिल पर वार होता है, तुम्हारी याद में अब तक मेरा सावन अधूरा है। और एक और है कि हवा बन के तू इन सांसों में ना आए तो अच्छा है, ये सबसे मेरी जिंदगी का सबसे पहली पंक्तियां हैं, पहली मुक्तक है। और इन पंक्तियां लिखी थी जब मैंने सुनाई थी तो एक व्यक्ति ने कहा था मुझसे कि तुम डॉक्टर कुमार विश्वास नहीं हो जाओगे। मैंने कहा मैं नहीं हो सकता लेकिन उनका शिष्य तो हूं। तो हवा बन के तू इन सांसों में ना आए तो अच्छा है, तू अस्कों से मेरी नींदें सजाए ना तो अच्छा है, भले तू छोड़कर मुझको चले जाना जहां चाहे, भले तू छोड़कर मुझको चले जाना जहां चाहे, तू सपनों में मेरे आकर रुलाए ना तो अच्छा है। कुछ लोगों ने मेरा साथ भी दिया है तो उनके लिए समर्पित करता हूं कि कुछ दर्द हैं मेरे जो मुझे सोने नहीं देते, कुछ दर्द हैं मेरे जो मुझे सोने नहीं देते, कुछ लोग हैं मेरे अपने जो मुझे रोने नहीं देते, कुछ लोग हैं मेरे अपने जो मुझे रोने नहीं देते, और शुक्रगुजार हूं उनके इस अपनेपन का, शुक्रगुजार हूं इनके उनके इस अपनेपन का, दूर होकर भी तनहा होने नहीं देते। और ये एक छोटी सी रचना है अपने शुभम भाई के लिए है, उनकी जिंदगी से बहुत ज्यादा रिलेट करती है, तो तब लिखा है कि गौर फरमाइएगा, ये रचना सावन के महीने में लिखी गई थी। तो क्या होता है सावन के महीने में हम सबका बचपन का पुराना प्यार वापस आता है, कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि जो संभव नहीं हो पाता, तब लिखा है कि इस महीने तुम भी गाँव आ रही हो और मैं भी आ रहा हूँ, इस महीने तुम भी गाँव आ रही हो और मैं भी आ रहा हूँ, फर्क सिर्फ इतना है कि तुम साड़ी में हो और मैं आज भी कॉलेज ड्रेस में आ रहा हूँ, तुम साड़ी में हो और आज मैं कॉलेज ड्रेस में आ रहा हूँ, और मुझे देखकर तेरे लबों पर ये खामोशी कैसी छाई है, मुझे देखकर तेरे लबों पर ये खामोशी क्यों छाई है, क्या तुझे भी अपने बचपन के प्यार की याद आई है, क्या तुझे भी अपने बचपन के प्यार की याद आई है, और इस मासूम के साथ ये कैसा अन्याय कर रही हो। जब हम कभी भी किसी की नज़रों में गिरे होते हैं तो नज़रें मिलाने की हिम्मत नहीं होती कि
इस मासूम के साथ ये कैसा अन्याय कर रही हो, और माँ के घर आई हो फिर भी पर्दा कर रही हो। बहुत बहुत शुक्रिया। माँ के घर आई हो फिर भी पर्दा कर रही हो, और मेरे दिलों के अरमान अब भी तेरे लिए निकल रहे हैं। मेरे दिलों के अरमान अब भी तेरे लिए निकल रहे हैं। और ये क्या, तेरे बच्चे मुझे मामा कह रहे हैं? और ये क्या, तेरे बच्चे मुझे मामा कह रहे हैं? और त्योहार है, त्योहार है, जश्न मनाओ मेरे प्यार को भूल मत जाना। त्योहार है, जश्न मनाओ मेरे प्यार को भूल मत जाना, और मेहरबानी करके मेरे घर राखी लेके मत आ जाना। मेहरबानी करके मेरे घर राखी लेके मत आ जाना। और ये खास पंक्ति है शुभम के लिए कि एक वादा करो, एक वादा करो और बोलो पूरा करोगी, एक वादा करो और बोलो पूरा करोगी, क्या उसी पुरानी छत पर आज रात को मिलोगी? क्या उसी पुरानी छत पर आज रात को मिलोगी? कुछ है तेरे मेरे दरमियां अब भी, कुछ है तेरे मेरे दरमियां अब भी, क्या इस प्यार के लफ्जों की साझेदार बनोगी? हाँ, कि एक वादा करो और बोलो पूरा करोगी, क्या उसी पुरानी छत पर आज रात को मिलोगी, और कुछ है तेरे मेरे दरमियां अब भी, कुछ है तेरे मेरे दरमियां अब भी, क्या इस प्यार के लफ्जों की साझेदार बनोगी? बहुत बहुत